हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ ओ ए, ओ यू एंड ओ डब्ल्यू। इन तीनों में डिफरेंस क्या होता है? सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ओ डब्ल्यू जो होता है वो उसकी फ्रेंडशिप ओ यू के साउंड से भी होती है और ओ ए के साउंड से भी होती है। ओ ए का साउंड होता है लॉन्ग ओ, ब ओट बॉट, क ओट कॉट, फ्लोट, गोट, लोड, लोफ, लोन, गोल, कोस्ट, फोम, रोड, ओट्स, थ्रॉट, रोम, कोच, अप्रोच। देखिए सब में ओ, लॉन्ग ओ साउंड आ रहा है इसमें। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे आपको उतना पता चलेगा। अब मैं बताती हूँ आपको ओ यू का साउंड। ओ यू का साउंड होता है आउ, जैसे फ आउंड फाउंड, ग्र आउंड ग्राउंड, क्ल आउड क्लाउड, प्र आउड प्राउड, फाउंड राउंड। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो बच्चा प्रैक्टिस करता रहेगा तो उसे आते जाएंगे। अब ओ डब्ल्यू के दो साउंड्स होते हैं, क्योंकि उसकी दोनों के साथ फ्रेंडशिप है तो वो लॉन्ग ओ भी साउंड लेता है और आओ भी। जैसे ब ओ, बो, रो, नो, लो। देखिए इनमें ओ का साउंड आ रहा है। स्लो, ग्रो, ब्लो, हॉलो, फ्लो, फॉलो, विंडो। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं। अब ओ डब्ल्यू का साउंड कैसे आउ के एज अ आउ लेते हैं हम, तो काउ, हाउ, नाउ, क्राउड, गाउन, टाउन, डाउन, क्लाउन। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो बच्चे प्रैक्टिस करेंगे तो धीरे धीरे उनको आ जाएगा।